तो आज लंच में मैं बना रही हूँ कच्चे केले की सब्जी। पहले मुझे ये इतना पसंद नहीं था, पर अब मैं कभी कभी इसे खा ही लेती हूँ। तो पहले केले को छोटा छोटा कट करके उसमें नमक और हल्दी ऐड करके उसे अच्छे से गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम ऐड करेंगे प्याज, सूखी लाल मिर्च, लहसुन और टमाटर। उसे अच्छी तरह से भूनकर मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। अब ग्रेवी के लिए सबसे पहले जीरा, ऊपर से रेडी किया हुआ पेस्ट डालकर ऊपर से ऐड करेंगे नमक, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और जीरा पाउडर। जैसे ही मसाला पक जाए ऊपर से थोड़ा सा पानी डालकर ऊपर से हमारे फ्राई किए हुए केले ऐड कर देंगे। अब धीरे धीरे पकने के बाद इसका सारा पानी सूख जाएगा तो लास्ट में हम ऐड कर देंगे हरा धनिया। और इसी के साथ साथ रेडी हो जाती है मेरे आज के लंच में कच्चे केले की सब्जी।